हेलो दोस्तों, सो मान के जोहार एवी आदिवासी ब्लॉग्स में फिर से स्वागत है। तो हाय हेलो दोस्ती मान मैं तो गम पाथो हानि के गाँव में पूरा का कहन पूरा फ्लड पूरा बान पानी हो जाए। तो तोहनी मान के मैं यह कनाई चाहत हो कि और मैं एक्चुअली घर में नाखो मैं बहुत बेलेग जगह में आई जाऊँ माने और तोहनी मान के काईटा वीडियो मान के देखा चाहना हानि के गाँव के और मखान मान दिला नो वीडियो मान के देख के मुझे इतना बेया लगाते खुद मैं निजर घर में नको और जैसा मैंने वीडियो देख के मुझे ऐसा लग मैंने कहा पे खान घर जाब नहीं किसी का मौसम लगाते। तो तोहनी मान के मैं वीडियो के शेयर करा तो लाइक करबा शेयर करबा और कमेंट करबा और तोहनी मान के गाँव घर में भी कैसा है की अवस्था है वो मान के भी कमेंट करके जनाबा जरूर जनाबा। इसलिए मैं वीडियो के मैंने तोहनी मान के देखा चाहत हूँ।